شروع. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا لیکچر جو ہے یہ ٹاپک ہمارا پچھلے ہی کنٹینیوٹی میں چلے گا، کیونکہ پہلے ہم ایگزیکیوشن میں دیکھ چکے ہیں کہ اگر منی ڈگری کی ایگزیکیوشن تھرو وارنٹس آف اریسٹ ہو تو وہ کیسے ہوئی ہیں. اسی سلسلے میں جب منی ڈگری یا کوئی اور ڈگری بھی جو ہے جہاں پہ لائبلٹی ان دا فارم آف منی جو ہے وہ انڈرٹیک کی ہوئی ہو، وہاں پہ اکثر کورٹ آرڈرس کرتے ہیں شیورٹی کا. شیورٹی کے سلسلے میں جو ہے وہ شیورٹی ہے کیا یہ سمجھنا ضروری ہے، اس کی لائبلٹی کہاں سے جو ہے وہ ڈرائیو ہوتی ہے، کب تک کنٹینیوڈ رہتی ہے، وہ کب ڈسچارج ہوتا ہے، وہ کون سے کورٹ آرڈرز ہیں جس میں شیورٹی جو ہے وہ اس کی لائبلٹی ایگزسٹ کرتی ہے، اور اگر جب شیورٹی پیمنٹ کر دے تو پھر اس کے پاس کون سے رائٹس ہیں جس سے وہ خود جو ہے وہ اپنے آپ کو انڈیمنیفائی کروا سکتا ہے اگینسٹ دیٹ پرسن جس کی بہاف پر اس نے پیمنٹ کی ہے. آج یہ سارے ٹاپکس ہم کور کریں گے. شیورٹی کسی کسی میں ڈیفینیشن نہیں ہے ایکچولی. شیورٹی جو ہے سنس اٹ از اے کانٹریکٹ تو ہم اس کو کانٹریکٹ ایکٹ سے پہلے سمجھیں گے، لیکن جو کانٹریکٹ ایکٹ میں شیورٹی کے انسٹنسز دیے گئے ہیں وہ سی پی سی کے پرنسپلز نہیں ہیں. سی پی سی پہ اپلائی ضرور ہو جائیں گے جب ہم شیورٹی کی لائبلٹی دیکھیں گے، لیکن جو کانٹریکٹ ایکٹ شیورٹی کو ڈیفائن کرتا ہے وہ اٹ از ناٹ ود ریفرنس ٹو اینی ججمنٹ اینڈ ڈگری، بٹ اٹ از ود ریفرنس ٹو اینی کانٹریکٹ آف انڈیمنیٹی جو کہ کریڈیٹر اور شیورٹی کے درمیان ہوتا ہے. تو ہم اس ریفرنس میں پہلے دیکھیں سمجھیں گے کہ شیورٹی کی پوزیشن ہے کیا، اس کی لائبلٹیز کیسے اکرو ہوتی ہیں اور پھر وہ کیسے ڈسچارج ہوتی ہیں، اور پھر وہ شیورٹی جب ایز ڈگری سٹینڈ کرتا ہے شیورٹی تو پھر کیسے پرنسپل وہ لگیں گے، اور پھر اس کی ڈسچارج جو ہے وہ باتیں کیسے ہوگی. شیورٹی سیکشن 126 آف دا کانٹریکٹ ایکٹ میں ڈیفائن کیا گیا، اٹ سیز اے کانٹریکٹ آف گارنٹیز اے کانٹریکٹ ٹو پرفارم دا پرومس اور ڈسچارج دا لائبلٹی آف اے تھرڈ پرسن ان کیس آف ہز ڈیفالٹ. اس ریفرنس میں پھر آگے شیورٹی کو ڈیفائن کیا گیا کہ دا پرسن ہو گیوز دا گارنٹی از کالڈ دا شیورٹی. جو گارنٹی کرتا ہے کہ میں کوئی ایکٹ پرفارم کروں گا یا پرومس کرتا ہے وہ شیورٹی کہلاتا ہے، اور یہ شیورٹی وہ دیتا ہے فار بینیفٹ آف سم ون ایلس. اب ہم جانتے ہیں کہ جو کانٹریکٹ ہے ایوری کانٹریکٹ اس میں کیپیسٹی آف دا پارٹیز کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اٹس آبجیکٹ شوڈ بی لافل اینڈ اٹس کنسیڈریشن شوڈ بی لافل ایز ویل. آبجیکٹ تو یہی ہے کہ پرومسز ٹو فلفل اینی لائبلٹی آف دا تھرڈ پرسن، لیکن اس کے لیے کنسیڈریشن کیا ہے ایسے شیورٹی کے لیے، کیونکہ اس کو تو ان ریٹرن کچھ نہیں مل رہا لیکن وہ انڈرٹیک کر رہا ہے کسی کے لیے. کیا یہ گریٹیجوس ہے؟ یہ گریٹیجوس بالکل نہیں ہے. اس کے لیے جو کنسیڈریشن فار گارنٹی وہ سیکشن 127 آف دا کانٹریکٹ ایکٹ اٹسیلف کہتا ہے، اینی تھنگ ڈن اور اینی پرومس میڈ فار دا بینیفٹ آف دا پرنسپل ڈیٹر مے بی اے سفیشینٹ کنسیڈریشن ٹو دا شیورٹی فار گیونگ دا گارنٹی. شیورٹی کے لیے کیا کنسیڈریشن ہے؟ وہ پرومس جو ڈیٹر کے لیے کریڈیٹر نے کیا ہے وہی کنسیڈریشن جو ہے وہ شیورٹی کے لیے. بل فرض کریڈیٹر یہ پرومس کرتا ہے کہ میں 3 سال تک اس کے خلاف کوئی کیس نہیں کروں گا اگر مجھے انسٹالمنٹ میں پیمنٹ کر دی جائے، یہ پرومس بینیفٹ کر رہا ہے اس ڈیٹر کو، مگر یہی پرومس از دا کنسیڈریشن فار دا شیورٹی کیونکہ اس کے لیے وہ بینیفٹ کے لیے سٹینڈ کر رہا ہے. پھر اس کی شیورٹی کی لائبلٹی جو یہ سیکشن 128 آف دا کانٹریکٹ ایکٹ بتاتا ہے کہ لائبلٹی آف دا شیورٹی از کو ایکسٹینسو ود دیٹ آف دا پرنسپل ڈیٹر انلیس اٹ از ادروائز پرووائڈیڈ بائی دا کانٹریکٹ. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید شیورٹی کی لائبلٹی جو ہے یہ انلمیٹیڈ ہے اور یہ اس میں ویریئنس نہیں ہم لا سکتے. شیورٹی چونکہ اٹ از این آؤٹ کم آف اے کانٹریکٹ، تو کانٹریکٹ میں آپ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اگر اسٹیچوٹ پرووائڈ کرے جس کی وہ پروویژن کانٹریکٹ دے رہا ہے، تو وہ اسٹیچوٹ کے اندر اگر آپ کرنا چاہیں تو ویریئنس کر سکتے ہیں. سنس 128 سیز کہ انلیس اٹ از ادروائز پرووائڈیڈ بائی دا کانٹریکٹ، تو شیورٹی کی لائبلٹی جو ہے وہ آپ ڈیٹرمن کر سکتے ہیں، اس کو تھوڑا سا لمٹ کر سکتے ہیں، کوئی کنڈیشن ڈال سکتے ہیں. جیسے کہ اگر دیر آر مور دین ون شیورٹیز تو پارٹیز جو ہیں وہ ایگری کر سکتی ہیں کہ لائبلٹی شیل بی ڈسچارج بائی دا ون شیورٹی. فرسٹ ایک شیورٹی رہے گا، اس کے بعد جو ہے وہ دوسرا شیورٹی اس سے ایگزاسٹ کیا جائے گا. یہ اگر ایکسپریسلی لکھ لیا جائے تو پھر اسی طریقے سے شیورٹیز ڈسچارج ہوئیں گی، لیکن اگر ایکسپریسلی آپ نہیں لکھتے اور ایک سے زیادہ شیورٹیز ہیں پھر آل دا شیورٹیز جو ہیں ان کے تھرو اگینسٹ سائملٹینیسلی بھی پروسیڈ کیا جا سکتا ہے، کسی کے اگینسٹ کے بھی ایک کے اگینسٹ بھی پروسیڈ کیا جا سکتا ہے. اور ایسا شیورٹی پھر یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ پہلے جو ہے وہ ججمنٹ ڈیٹر سے یا پرنسپل جو ڈیٹر ہے اس سے لیا جائے اور بعد میں میں دوں گا، لیکن اگر وہ ایگری کر لیں کہ جی پہلے پرنسپل کے اگینسٹ جو ہے پروسیڈ
सकता है, मगर अगर ऐसा ना लिखा जाए तो फिर इसकी लायबिलिटी को एक्सटेंसिव भी है और ये तब तक डिस्चार्ज नहीं होगा जब तक ये लायबिलिटी सारी सेटिस्फाई नहीं कर लेगा। इसके बाद सेक्शन 132 जो है वो रेलिवेंट हो जाता है कि जहां दो एक से ज्यादा लोग श्योरिटी स्टैंड करते हैं तो उनकी लायबिलिटीज कैसे डिस्चार्ज होंगी। सेक्शन 132 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है कि वेयर टू पर्संस कॉन्ट्रैक्ट विद अ थर्ड पर्सन टू अंडरटेक ए सर्टेन लायबिलिटी एंड आल्सो कॉन्ट्रैक्ट विद ईच अदर दैट वन ऑफ देम शैल बी लायबल ओनली ऑन द डिफॉल्ट ऑफ द अदर, द थर्ड पर्सन बीइंग नॉट पार्टी टू सच कॉन्ट्रैक्ट द लायबिलिटी ऑफ ईच ऑफ सच टू पर्सन टू द थर्ड पर्सन is not affected by the existence of such an agreement। इसका मतलब यह है कि अगर एक से ज्यादा श्योरिटी हैं तो वो आपस में जरूर एक एग्रीमेंट कर सकते हैं कि जी पहले तुम दोगे और मैं उसके बाद मैं दूंगा, लेकिन अगर वो ऐसा एग्रीमेंट कोई कर ले लेकिन उस एग्रीमेंट में जो उनका क्रेडिटर है वो पार्टी नहीं है तो फिर ये एग्रीमेंट क्रेडिटर के राइट्स को अफेक्ट नहीं कर सकेगा। वो क्रेडिटर साइमल्टेनियसली या वन आफ्टर द अदर दोनों में से किसी के खिलाफ भी प्रोसीड भी कर सकता है। ये एग्रीमेंट उनको उस क्रेडिटर के राइट्स को अफेक्ट नहीं करेगा। अब डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटी कैसे होगी, ऑल्दो ये जैसे मैंने पहले बताया ये वो श्योरिटी नहीं है जो श्योरिटी फॉर द पेमेंट ऑफ डिग्री होता है, ये श्योरिटी अंडर द सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट एंड द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, लेकिन असूल यही लगेंगे जब हम श्योरिटी को डिस्चार्ज करने लगेंगे अंडर द डिग्री भी। ये है कि डिस्चार्ज कैसे होगा, एनी वेरियंस मेड विदाउट द श्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट्स इन द टर्म्स ऑफ द एग्रीमेंट बिटवीन द डेटर एंड द क्रेडिटर डिस्चार्ज द श्योरिटी। अगर इस सूरत में हम डिग्री की सूरत में ये कह सकते हैं कि इफ द जजमेंट डेटर एंड द डिग्री होल्डर दे बोथ एंटर इनटू अ सब्सिक्वेंट एग्रीमेंट विदाउट द कंसेंट ऑफ दैट श्योरिटी तो श्योरिटी सब्सिक्वेंट एग्रीमेंट के लिए डिस्चार्ज हो जाएगा, जो उस एग्रीमेंट से पहले पहले की टर्म्स हैं उसके लिए तो श्योरिटी वो लायबल ही रहेगा। श्योरिटी एक तो ये सिचुएशन है कि ये दोनों आपस में मिलकर कोई एग्रीमेंट कर लें श्योरिटी को उसमें शामिल ना करें तो श्योरिटी डिस्चार्ज हो जाएगा। दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर जो है अंडर सेक्शन 134 वो कहते हैं कि रिलीज और डिस्चार्ज ऑफ द प्रिंसिपल डेटर, अगर क्रेडिटर प्रिंसिपल डेटर को डिस्चार्ज कर दे उसके अगेंस्ट अपना क्लेम अबैंडन कर दे तो बाद में वो नहीं कह सकता कि मैं श्योरिटी से रिकवर करूंगा, क्योंकि श्योरिटी स्टैंड्स इन द शूज ऑफ द जजमेंट डेटर या क्रेडिटर। तो जहां क्रेडिटर डेटर डिस्चार्ज होएगा वहां पे श्योरिटी भी डिस्चार्ज हो जाएगा। इसके अलावा अगली है जी हमारे पास 135, अगर क्रेडिटर कोई कंपाउंडिंग कर देता है अपना कोई राइट फोरगो कर देता है कोई इससे पार्ट पेमेंट वसूल कर देता है विदाउट द कंसेंट ऑफ द श्योरिटी और रेस्ट उसके साथ अगेंस्ट क्लेम अबैंडन कर देता तब भी श्योरिटी ऐसा जो है वो डिस्चार्ज होता है। इसके अलावा 136 कहता है कि बट वेयर द गिविंग ऑफ टाइम इज एग्रीड विद थर्ड पर्सन एंड नॉट विद द डेटर, अगर टाइम फ्रेम में कहीं को चेंज कर दे वो कहे कि जी मुझे 6 महीने का हमने एग्री किया हुआ था डेट मुझे तुमने 6 महीने में देना था मगर आई गिव यू एन एक्सटेंशन ऑफ टाइम फॉर 1 year, दिस मियरली एक्सटेंशन ऑफ टाइम डज नॉट डिस्चार्ज द श्योरिटी और इस एग्रीमेंट के लिए श्योरिटी को पार्टी बनाना जरूरी नहीं है, इट डज नॉट अमाउंट टू डिस्चार्ज ऑफ द डेटर क्योंकि इसमें सिर्फ एग्रीमेंट टू गिव टाइम है। अगर जो है वो क्रेडिटर जो है वो 4 year करता है उसके अगेंस्ट प्रोसीड नहीं करता अपने डेटर के अगेंस्ट तो श्योरिटी नहीं कह सकता कि उसके अगेंस्ट तो प्रोसीड नहीं करता मेरे अगेंस्ट को प्रोसीड करता है मुझे डिस्चार्ज कर दिया जाए, उसको डिस्चार्ज नहीं किया जा सकता। अब अगर एक से ज्यादा श्योरिटीज हैं तो क्या एक श्योरिटी को डिस्चार्ज करने से दूसरा श्योरिटी क्लेम कर सकता है कि मुझे भी डिस्चार्ज कर दिया जाए, तो सेक्शन जो है वो 44 जो है वो भी इसमें रेलिवेंट है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, कहता है कि द रिलीज ऑफ वन को श्योरिटी डज नॉट डिस्चार्ज अदर्स इवन द रिलीज श्योरिटी इज नॉट फ्री फ्रॉम हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू अदर श्योरिटीज, जहां एक से ज्यादा श्योरिटीज होते हैं इनका एक इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट होता है कि ये एक दूसरे को इंडेमनीफाई करेंगे, अगर एक सारी पेमेंट करेगा तो बाकी को श्योरिटीज जो है वो इक्वली दूसरे जो पेमेंट कर रहा है उसको इंडेमनीफाई करेंगे। सेक्शन 44 जो है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वो इसको मजीद जो है वो एलैबोरेट करता है, वो मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ।
आज का लेक्चर जो है ये टॉपिक हमारा पिछले ही कंटिन्यूटी में चलेगा क्योंकि पहले हम एग्जीक्यूशन में देख चुके हैं कि अगर मनी डिग्री की एग्जीक्यूशन थ्रू वारंट्स ऑफ अरेस्ट हो तो वो कैसे होनी है। उसी सिलसिले में जब मनी डिग्री या कोई और डिग्री भी जो है जहाँ पे लाइबिलिटी इन द फॉर्म ऑफ मनी जो है वो अंडरटेक की हुई हो वहाँ पे अक्सर कोर्ट ऑर्डर्स करते हैं श्योरिटी का। श्योरिटी के सिलसिले में जो है वो श्योरिटी है क्या ये समझना जरूरी है, उसकी लाइबिलिटी कहाँ से जो है वो डिराइव होती है, कब तक कंटिन्यूड रहती है, वो कब डिस्चार्ज होता है, वो कौन से कोर्ट ऑर्डर्स हैं जिसमें श्योरिटी जो है वो उसकी लाइबिलिटी एग्जिस्ट करती है, और अगर जब श्योरिटी पेमेंट कर दे तो फिर उसके पास कौन से राइट्स हैं जिससे वो खुद जो है वो अपने आप को इंडेमनीफाई करवा सकता है अगेंस्ट दैट पर्सन जिसकी बिहाफ पर उसने पेमेंट की है। आज ये सारे टॉपिक्स हम कवर करेंगे। श्योरिटी किसी किसी में डेफिनेशन नहीं है एक्चुअली, श्योरिटी जो है सिंस इट इज अ कॉन्ट्रैक्ट तो हम इसको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से पहले समझेंगे, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में श्योरिटी के इंस्टेंसेस दिए गए हैं वो सीपीसी के प्रिंसिपल्स नहीं है। सीपीसी पे अप्लाई जरूर हो जाएंगे जब हम श्योरिटी की लाइबिलिटी देखेंगे, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट श्योरिटी को डिफाइन करता है वो इट इज़ नॉट विद रेफरेंस टू एनी जजमेंट एंड डिग्री बट इट इज़ विद रेफरेंस टू एनी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी जो कि क्रेडिटर और श्योरिटी के दरमियान होता है। तो हम उस रेफरेंस में पहले देखें समझेंगे कि श्योरिटी की पोजीशन है क्या, उसकी लाइबिलिटीज कैसे अक्रू होती हैं और फिर वो कैसे डिस्चार्ज होती हैं, और फिर वो श्योरिटी जब एज डिग्री स्टैंड करता है श्योरिटी तो फिर कैसे प्रिंसिपल वो लगेंगे और फिर उसकी डिस्चार्ज जो है वो बातें कैसे होगी। श्योरिटी सेक्शन 126 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में डिफाइन किया गया, इट सेज ए कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी इज ए कॉन्ट्रैक्ट टू परफॉर्म द प्रॉमिस और डिस्चार्ज द लाइबिलिटी ऑफ अ थर्ड पर्सन इन केस ऑफ हिज डिफॉल्ट। इस रेफरेंस में फिर आगे श्योरिटी को डिफाइन किया गया कि द पर्सन हु गिव्स द गारंटी इज कॉल्ड द श्योरिटी। जो गारंटी करता है कि मैं कोई एक्ट परफॉर्म करूंगा या प्रॉमिस करता है वो श्योरिटी कहलाता है, और ये श्योरिटी वो देता है फॉर बेनिफिट ऑफ समवन एल्स। अब हम जानते हैं कि जो कॉन्ट्रैक्ट है एवरी कॉन्ट्रैक्ट उसमें कैपेसिटी ऑफ द पार्टीज के साथ साथ हमें ये देखना है कि इट्स ऑब्जेक्ट शुड बी लॉफुल एंड इट्स कंसिडरेशन शुड बी लॉफुल एज वेल। ऑब्जेक्ट तो यही है कि प्रॉमिसेस टू फुलफिल एनी लाइबिलिटी ऑफ द थर्ड पर्सन, लेकिन उसके लिए कंसिडरेशन क्या है ऐसे श्योरिटी के लिए, क्योंकि उसको तो इन रिटर्न कुछ नहीं मिल रहा लेकिन वो अंडरटेक कर रहा है किसी के लिए, क्या ये ग्रैटिजियस है? ये ग्रैटिजियस बिल्कुल नहीं है। इसके लिए जो कंसिडरेशन फॉर गारंटी वो सेक्शन 127 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इटसेल्फ कहता है, एनीथिंग डन और एनी प्रॉमिस मेड फॉर द बेनिफिट ऑफ द प्रिंसिपल डेटर मे बी अ सफिशिएंट कंसिडरेशन टू द श्योरिटी फॉर गिविंग द गारंटी। श्योरिटी के लिए क्या कंसिडरेशन है? वो प्रॉमिस जो डेटर के लिए क्रेडिटर ने किया है वही कंसिडरेशन जो है वो श्योरिटी के लिए। बिल फॉर क्रेडिटर ये प्रॉमिस करता है कि मैं 3 साल तक इसके खिलाफ कोई केस नहीं करूंगा अगर मुझे इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर दी जाए, ये प्रॉमिस बेनिफिट कर रहा है इस डेटर को, मगर यही प्रॉमिस इज द कंसिडरेशन फॉर द श्योरिटी क्योंकि उसके लिए वो बेनिफिट के लिए स्टैंड कर रहा है। फिर उसकी श्योरिटी की लाइबिलिटी जो ये सेक्शन 128 ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बताता है कि लाइबिलिटी ऑफ द श्योरिटी इज कोएक्सटेंसिव विद दैट ऑफ द प्रिंसिपल डेटर अनलेस इट इज अदरवाइज प्रोवाइडेड बाय द कॉन्ट्रैक्ट। हम ये समझते हैं कि शायद श्योरिटी की लाइबिलिटी जो है ये अनलिमिटेड है और ये इसमें वेरियंस नहीं हम ला सकते। श्योरिटी चूंकि इट इज एन आउटकम ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट तो कॉन्ट्रैक्ट में आप अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस अगर स्टैट्यूट प्रोवाइड करे जिसकी वो प्रोविजन कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है तो वो स्टैट्यूट के अंदर अगर आप करना चाहें तो वेरियंस कर सकते हैं। सेस 128 सेस के अनलेस इट इज अदरवाइज प्रोवाइडेड बाय द कॉन्ट्रैक्ट, तो श्योरिटी की लाइबिलिटी जो है वो आप डिटरमिन कर सकते हैं, उसको थोड़ा सा लिमिट कर सकते हैं, कोई कंडीशन डाल सकते हैं, जैसे कि अगर देयर आर मोर देन वन श्योरिटीज तो पार्टीज जो है वो एग्री कर सकती हैं कि लाइबिलिटी शैल बी डिस्चार्ज बाय द वन श्योरिटी। फर्स्ट एक श्योरिटी रहेगा उसके बाद जो है वो दूसरा श्योरिटी उससे एग्जॉस्ट किया जाएगा। ये अगर एक्सप्रेसली लिख लिया जाए तो फिर इसी तरीके से श्योरिटीज डिस्चार्ज होंगी, लेकिन अगर एक्सप्रेसली आप नहीं लिखते और एक से ज़्यादा श्योरिटीज हैं फिर ऑल द श्योरिटीज जो हैं उनके थ्रू अगेंस्ट साइमल्टेनियसली भी प्रोसीड किया जा सकता है, किसी के अगेंस्ट के भी एक के अगेंस्ट भी प्रोसीड किया जा सकता है, और ऐसा श्योरिटी फिर ये भी नहीं कह सकता कि पहले जो है वो जजमेंट डेटर से या प्रिंसिपल जो डेटर है उससे लिया जाए और बाद में मैं दूंगा, लेकिन अगर वो एग्री कर लें कि जी पहले प्रिंसिपल के अगेंस्ट जो है प्रोसीडिंग्स होंगी, अगर वो अनेबल होएगा तो फिर श्योरिटी कम इन टू प्ले
ये एग्री करके किया जा सकता है, मगर अगर ऐसा ना लिखा जाए तो फिर इसकी लायबिलिटी को एक्सटेंसिव भी है और ये तब तक डिस्चार्ज नहीं होगा जब तक ये लायबिलिटी सारी सेटिस्फाई नहीं कर लेगा। इसके बाद सेक्शन 132 जो है वो रेलिवेंट हो जाता है कि जहां दो एक से ज्यादा लोग श्योरिटी स्टैंड करते हैं तो उनकी लायबिलिटीज कैसे डिस्चार्ज होंगी। सेक्शन 132 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहता है कि वेयर टू पर्संस कॉन्ट्रैक्ट विद अ थर्ड पर्सन टू अंडरटेक ए सर्टेन लायबिलिटी एंड आल्सो कॉन्ट्रैक्ट विद ईच अदर दैट वन ऑफ देम शैल बी लायबल ओनली ऑन द डिफॉल्ट ऑफ द अदर द थर्ड पर्सन बीइंग नॉट पार्टी टू सच कॉन्ट्रैक्ट द लायबिलिटी ऑफ ईच ऑफ सच टू पर्सन टू द थर्ड पर्सन इज नॉट अफेक्टेड बाय द एग्जिस्टेंस ऑफ सच एन एग्रीमेंट। इसका मतलब यह है कि अगर एक से ज्यादा श्योरिटी हैं तो वो आपस में जरूर एक एग्रीमेंट कर सकते हैं कि जी पहले तुम दोगे और मैं उसके बाद मैं दूंगा, लेकिन अगर वो ऐसा एग्रीमेंट कोई कर ले लेकिन उस एग्रीमेंट में जो उनका क्रेडिटर है वो पार्टी नहीं है तो फिर ये एग्रीमेंट क्रेडिटर के राइट्स को अफेक्ट नहीं कर सकेगा। वो क्रेडिटर साइमल्टेनियसली या वन आफ्टर द अदर दोनों में से किसी के खिलाफ भी प्रोसीड भी कर सकता है। ये एग्रीमेंट उनको उस क्रेडिटर के राइट्स को अफेक्ट नहीं करेगा। अब डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटी कैसे होगी, ऑल्दो ये जैसे मैंने पहले बताया ये वो श्योरिटी नहीं है जो श्योरिटी फॉर द पेमेंट ऑफ डिग्री होता है, ये श्योरिटी अंडर द सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट एंड द कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, लेकिन असूल यही लगेंगे जब हम श्योरिटी को डिस्चार्ज करने लगेंगे अंडर द डिग्री भी। ये है कि डिस्चार्ज कैसे होगा, एनी वेरियंस मेड विदाउट द श्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट्स इन द टर्म्स ऑफ द एग्रीमेंट बिटवीन द डेटर एंड द क्रेडिटर डिस्चार्ज द श्योरिटी। अगर इस सूरत में हम डिग्री की सूरत में हम ये कह सकते हैं कि इफ द जजमेंट डेटर एंड द डिग्री होल्डर दे बोथ एंटर इनटू अ सब्सिक्वेंट एग्रीमेंट विदाउट द कंसेंट ऑफ दैट श्योरिटी तो श्योरिटी सब्सिक्वेंट एग्रीमेंट के लिए डिस्चार्ज हो जाएगा। जो उस एग्रीमेंट से पहले पहले की टर्म्स हैं उसके लिए तो श्योरिटी वो लायबल ही रहेगा। इस श्योरिटी एक तो ये सिचुएशन है कि ये दोनों आपस में मिलकर कोई एग्रीमेंट कर लें, श्योरिटी को उसमें शामिल ना करें तो श्योरिटी डिस्चार्ज हो जाएगा। दूसरी सिचुएशन ये है कि अगर जो है अंडर सेक्शन 134 वो कहते हैं कि रिलीज और डिस्चार्ज ऑफ द प्रिंसिपल डेटर, अगर क्रेडिटर प्रिंसिपल डेटर को डिस्चार्ज कर दे उसके अगेंस्ट अपना क्लेम अबैंडन कर दे तो बाद में वो नहीं कह सकता कि मैं श्योरिटी से रिकवर कर लूंगा, क्योंकि श्योरिटी स्टैंड्स इन द शूज ऑफ द जजमेंट डेटर या क्रेडिटर। तो जहां क्रेडिटर डेटर डिस्चार्ज होएगा वहां पे श्योरिटी भी डिस्चार्ज हो जाएगा। इसके अलावा अगली है जी हमारे पास 135, अगर क्रेडिटर कोई कंपाउंडिंग कर देता अपना को राइट फोरगो कर देता है, कोई इससे पार्ट पेमेंट वसूल कर लेता विदाउट द कंसेंट ऑफ द श्योरिटी और रेस्ट उसके साथ अगेंस्ट क्लाइम अबैंडन कर देता तब भी श्योरिटी ऐसा जो है वो डिस्चार्ज होता है। इसके अलावा 136 कहता है कि बट वेयर द गिविंग ऑफ टाइम इज एग्रीड विद थर्ड पर्सन एंड नॉट विद द डेटर, अगर टाइम फ्रेम में कहीं को चेंज कर दे वो कहे कि जी मुझे 6 महीने का हमने एग्री किया हुआ था डेट मुझे तुमने 6 महीने में देना था मगर आई गिव यू एन एक्सटेंशन ऑफ टाइम फॉर 1 ईयर दिस मियरली एक्सटेंशन ऑफ टाइम डज नॉट डिस्चार्ज द श्योरिटी और इस एग्रीमेंट के लिए श्योरिटी को पार्टी बनाना जरूरी नहीं है। इट डज नॉट अमाउंट टू डिस्चार्ज ऑफ द डेटर क्योंकि इसमें सिर्फ एग्रीमेंट टू गिव टाइम है। अगर जो है वो क्रेडिटर जो है वो 4 ईयर करता है उसके अगेंस्ट प्रोसीड नहीं करता अपने डेटर के अगेंस्ट तो श्योरिटी नहीं कह सकता कि उसके अगेंस्ट तो प्रोसीड नहीं करता मेरे अगेंस्ट को प्रोसीड करता है मुझे डिस्चार्ज कर दिया जाए, उसको डिस्चार्ज नहीं किया जा सकता। अब अगर एक से ज्यादा श्योरिटीज हैं तो क्या एक श्योरिटी को डिस्चार्ज करने से दूसरा श्योरिटी क्लेम कर सकता है कि मुझे भी डिस्चार्ज कर दिया जाए, तो सेक्शन जो है वो 44 जो है वो भी इसमें रेलिवेंट है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, कहता है कि जो रिलीज ऑफ वन को श्योरिटी डज नॉट डिस्चार्ज अदर्स इवन द रिलीज श्योरिटी इज नॉट फ्री फ्रॉम हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू अदर श्योरिटीज, जहां एक से ज्यादा श्योरिटीज होते हैं इनका एक इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट होता है कि ये एक दूसरे को इंडेमनीफाई करेंगे, अगर एक सारी पेमेंट करेगा तो बाकी को श्योरिटीज जो है वो इक्वली दूसरे जो पेमेंट कर रहा है उसको इंडेमनीफाई करेंगे। सेक्शन 44 जो है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वो इसको मजीद जो है वो एलैबोरेट करता है, वो मैं आपके लिए पढ़ लेती हूँ। यहाँ से डिस्काउंट नहीं करते, इसको एडिट कर दी।